थॉमस एडिसन को उसकी मां की मोहब्बत, हमदर्दी और तवज्जो, तीन अल्फाज थे, मोहब्बत, जहानत और तवज्जो ने इस सदी के अजीम इंसानों में शामिल कर दिया। What a beautiful sentence it is. What he wrote was, he wrote that to a duffer, to a stupid boy, Thomas Edison, his mother's love, care, and intelligence included in the list of the great personalities of the century. Teen alfaz dekhiye. First is love, second is intelligence, and third is care. What our children deserve are these main three things, three qualities, whether they are parents or whether they are teachers. Unse is masoom in masoom bachcho ko kya chahiye? Sirf ye teen cheeze chahiye. Ho sakta hai ki teachers aur parents ye kahenge, wo Thomas Edison tha, wo bahut kimti bachcha tha, इसलिए उसके माँ बाप ने उसको तीन चीजें दे दी। हमारे बच्चे तो ऑर्डिनरी बच्चे हैं। मैं आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं, नो चाइल्ड इज ऑर्डिनरी, नो चाइल्ड इज ऑर्डिनरी, एवरी चाइल्ड इज सो एक्स्ट्राऑर्डिनरी। एवरी चाइल्ड इज सो एक्स्ट्राऑर्डिनरी दैट इफ यू रियली वॉन्ट टू नो द वर्थ ऑफ द चाइल्ड, you have to just see the other example. If suppose I don't know how many seeds are there in an apple, and if I want to know from you how many seeds are there in an apple, suppose you don't know, what will you do? You will take an apple, you will cut it with a knife, and you will count that there are 4 seeds in an apple. But if I take 1 seed in my hand, and if I ask you how many apples are there in that seed, can you please gauge? अंदाजा कायम कर सकते हैं आप कि एक बीज में कितने सेब होंगे? नहीं कर सकते। Because it contains immense potentialities in it. Exactly in the same fashion, every teacher may say that there are 40 students in my class. Or the parent may say that I have got 4 children, 2 boys, 2 girls. Maybe. But then, कौन लड़का है जो मुस्तकबिल का डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बनेगा? कौन लड़का है जो मुस्तकबिल का थॉमस एडिसन बनेगा? कौन लड़की है जो मुस्तकबिल की इंदिरा गांधी बनेगी? इसका अंदाजा नहीं कायम किया जा सकता। इन बच्चों में जो टैलेंट्स हैं, कभी ये बड़ी बड़ी शख्सियात जिनके हम नाम बहुत अदब से लेते हैं, कभी ये भी इस तरह से किसी स्कूल के स्टूडेंट्स, हो सकता है कि उनके पेरेंट्स ने भी उनकी चीज़ों को समझ नहीं पाया, उनके टीचर्स भी सही अंदाजा कायम नहीं कर पाए। लेकिन ज़रा सोचिए कि अगर एक टीचर और एक पेरेंट अपने बच्चों के टैलेंट को समझ ले तो उससे क्या फर्क पड़ सकता है? द होल ऑफ द एटीट्यूड विल बी चेंज। इफ आई वर्क ऑन एन ऑर्डिनरी बॉय एंड इफ आई वर्क ऑन एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी बॉय, होल ऑफ माई फंक्शनिंग विल गेट चेंज। दोनों में जमीन आसमान का फर्क हो जाएगा जब तब मुझे मालूम हो कि ये बच्चा बहुत आम बच्चा है, और अगर ये मालूम हो कि ये बच्चा बहुत खास बच्चा है तो मेरा एटीट्यूड एक जैसा नहीं रह सकता है। तो एक एक बच्चा यहाँ पर बहुत कीमती है, एक एक बेटी यहाँ पर बहुत कीमती है। उनके मेटर्स को, उनकी पोटेंशलिटीज़ को, उनकी एबिलिटीज़ को अगर हमने समझ लिया तो हमारा उनसे जो इंट्रैक्शन है वो इंट्रैक्शन बिल्कुल चेंज हो जाएगा। यूँ समझिए आप, you try to understand with this example, when it rains, the drops may fall even in the gutters. Suppose I ask you to give me some water, some quantity of water, even to clean my leg, will you please give me that water? No, you won't, because once it is mixed in the gutter, it means it has become dirty. But many people gather the same drops of water from the rain and they drink directly because it's so pure. But when it mixes,
with the water of the gutter, it becomes dirty water. Same drop of rain, if it falls on a pan, hot pan, okay, what will happen? It will lose its identity, it will get evaporated and it will mix in the air. Same drop of water, if it falls on the petals of a lotus, lotus flower, what will happen? It will start shining. It will become so bright that everybody will feel pleasure out of it. And if the same drop of water enters into a sea cell, what will happen? Barish ka wohi khatra, pani ka wohi khatra. Agar ek sieve mein gir jaye to kya hota hai? Bataiye. It turns into a pearl. वो एक मोती बन जाता है, वो एक गौहर बन जाता है. ये मोती और गौहर पानी के ड्रॉप की शक्ल में यहाँ पर मौजूद है. मुझे तय करना है, पेरेंट्स को तय करना है, टीचर्स को तय करना है कि हाउ वार्मली वी आर वेलकमिंग दैट. वेदर वी आर एक्टिंग लाइक ए गटर, वेदर वी आर एक्टिंग लाइक ए हॉट पॉट, वेदर वी आर एक्टिंग लाइक ए लोटस पेटल, or whether we are welcoming them like a sea cell. Choice is ours. What do you want? Want to become a sea cell or want to become a hot pot? Teachers and parents, please. Kya banna chahenge apne bachon ka istemal karne ke liye? Sea cell, sea banna chahenge ya ek garam bartan jis pe wo tafqeer ho jaye? Kya banna chahenge aap? सी सेल बनना चाहेंगे. सी सेल बनेंगे तभी जाकर पर्ल्स पैदा होंगे. अब पूरा जो इंटरेक्शन है बच्चों के साथ, दैट बिगेंस विद द टीचर्स थरो प्रिपरेशन. इफ टीचर इज थरोली प्रिपेयर्ड, नेचुरली वन हु हैज समथिंग विल बी एबल टू डू समथिंग. वेदर इट इज योर नॉलेज, वेदर इट इज योर एक्सपीरियंस, वेदर इट इज योर लव, इफ यू हैव इट देन ओनली विल बी एबल टू गिव. बहुत ज्यादा परेशानी की बात क्या होती है? We are surrounded, we, the parents and the teachers, we are surrounded with our own problems. हम सोचते हैं कि सैलरी कम है, हम सोचते हैं कि हमारी आमदनी कम है, हम इन बच्चों पर इतना वक्त कैसे दे सकते हैं. लेकिन असल बात यह है कि आप जो कुछ कमा रहे हैं किसके लिए कमा रहे हैं? अपने मुस्तकबिल के लिए, अपने बच्चों के लिए. अगर इनके लिए आपके पास सब कुछ है, फीस है, कपड़ा है, यूनिफॉर्म है, बुक्स है, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है और मोहब्बत के इजहार का मौका नहीं है, तो इन बच्चों को आपने कुछ भी नहीं दिया. अगर इन बच्चों को बनाना है तो सबसे बड़ा कीमती तोहफा जो वालिदैन ने और टीचर्स ने देना है बच्चों को, वो है लव, अनकंडीशनल लव, नॉट कोरिलेटेड विद इन टर्म्स ऑफ मार्क्स. आज मुश्किल क्या है कि जो बच्चा ज़्यादा अच्छा नंबर स्कोर करता है उसको ज़्यादा मोहब्बत. Please don't distribute your love in terms of the marks that they score. They need selfless love from the parents and the teachers, and then only the interaction becomes so helpful, so meaningful. Thank you very much. Jazakallah. Thank you so much, sir, for those words of wisdom. I am sure all our teachers have definitely been benefited from this. प्रोफेसर महमूद सिद्दीकी साहब जैसी शख्सियत यहाँ पे मौजूद है, तो मैं चाहूँगा ज़रूर कि टीचर्स ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करके उनकी मौजूदगी का यहाँ एडवांटेज लें इंशाल्लाह ताला ड्यूरिंग द थर्ड मॉड्यूल ऑफ दिस सेशन. व्हाट प्रोफेसर महमूद सिद्दीकी साहब हैज़ टोल्ड इज रियली रियली एंड रियली आई ओपनिंग फॉर ऑल ऑफ अस. ही गेव अस एन एग्जाम्पल ऑफ अ हॉट पैन, माने एक ऐसा टीचर जो हमेशा गुस्से में होता है, एक ऐसा टीचर जिसको बच्चे देख के डरते हैं, एक पानी का खतरा, पानी की बूंद उस पर पड़ती है तो इट विल जस्ट इवैपोरेट. वी नीड नॉट बी टीचर्स लाइक दैट. सर हैज गिवन द एग्जांपल ऑफ अ सी शेल, एक सीपी, जिस तरह से वो मोती के ऊपर अपनी अच्छाई का, अपनी हुस्ने सुलूकी का एक पर्दा डाल देती है, तब वो बूंद जाके बच जाता है मोती. तो टीचर्स एक चीज हमेशा याद रखिए, व्हाट चिल्ड्रन डिजर्व. Again, I repeat what sir has said. I have been telling you that I have been following sir for a long time. What sir has said, I am repeating again. I am repeating this again. Unconditional love for the students. Unke baare mein fikar karna,
ये बहुत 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 जरूरी है हर टीचर के लिए, एंड दैट इज अनकंडीशनल। तुम अच्छा पढ़े।